हेलो फ्रेंड्स, आज 20th ऑफ फरवरी है 2020। और ये देखो बारिश ज़बरदस्त शुरू हो गई है देहरादून में। और स्नोफॉल की भी प्रेडिक्शन है मसूरी में। अब देखते हैं कि ओहो गजब, देखते हैं कि गूगल की प्रेडिक्शन कितनी सही निकलती है और मसूरी में स्नोफॉल होती है या नहीं। और ये है बादल गरजने की आवाज़।